ये आखिरी बार, जैसे इसके पहले किताब तौहीद में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने मुअल्लिमात के ख्याल की तरतीब की है, तो इस बार के कायद हैं कि सिफात अल्लाह ताला के नहीं, यानी सिफात बारी जो मुनकिर, और ये दलील में पेश करते हैं कि अगर सिफात बारी को इस बात किया जाए और उसको साबित किया जाए हर के सिफत एक खुदा बन जाए, इतनी सिफात होंगी तब एक एक खुदा बन जाए, इसलिए उन्होंने कहा कि सिफात बारी का जो सबूत है जहाँ सिफात का जिक्र किया है तो उसकी तावील करते हैं। सुना दे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस किताब में आखिरी किताब जो किताब तौहीद है और बदते मुकबला के सिलसिले में उन्होंने बयान किया है, पूरी किताब में जितने अबवाब लाए और तमाम यह है कि हर बाब को उन्होंने कौलुल्लाह से पेश किया है, यानी अल्लाह का कौल है, ये अल्लाह का कौल है, ये कलाम है, यानी सिफात कलाम को साजिल किया है, कौल को लाकर है। तो ये कुरान पाक की तिलावत का सिलसिला चल रहा है, तिलावत कुरान, तिलावत कुरान के हिसाब से आखिरी बाब इसके ऊपर बुखारी शरीफ खत्म हो गई। ये बात है बाब गोविंदा नजर नवासी ने रुकिस्त ये हुक्म किया किस कौल को ला करके इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ये बयान फरमाना चाहते हैं अव्वल कि ये देखो अल्लाह ताला ने अपने कुरान करीम में ये फरमाया नज़म मवाज़ीन अल-क़िस्त यौम क़ियामत फ़ला तुज़लम नफ़्सुन शय्ऐ कान हक़्क़ा हक़्क़ा फ़ी ख़र्दलिन मिन ख़र्दलिन अतैना व कफ़ा बिना हासिबीन। तराम क़यामत के दिन जगह जगह तराजू में कायम की जाएगी, जिसको अल्लाह ताला उस तराजू को कायम करेंगे इसलिए कि ताकि बंदों के आमाल और बंदों के अफ़आल ये सब चीज़ों को वज़न किया जाए। نظر الموازين القسط ليوم القيامة وإن أعمال بني آدم وقول يوسف بنو آدم کے اعمال بھی وزن کیے جائیں اور ان کے قول بھی وزن کیے جائیں۔ اب وہ قول امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کے اس باب کے تحت میں پیش کی ہے، اس میں ایک قول کا ذکر ہے، دو کلمے ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت پیارے ہیں اور جو میزان پر بہت بہت بھاری ہیں اور زبان کو پر پر آسان، وہ قول سبحان اللہ کی وہ بحمدی کہ سبحان اللہ کی رسول، یہ دو قول ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ ترازو کے بلے میں اگر قول اللہ ہو قول اللہ کا اوپر کون آئی ہو سکتا ہے، اس بلے میں اللہ کا قول ہو یا اللہ کے رسول کا قول ہو وہ بلہ بہت ہی بھاری ہوگا، اس لیے کہا سب ہی لگا ہے میزان، میزان میں یا ترازو میں تو اعمال بھی تولے جائیں، شروع والی حدیث ہے وہ بھی اعمال کے سلسلے میں، اس میں حضور نے فرمایا کہ نمن اعمال کی نیت اعمال کا دار مدار ثواب کا دار مدار جگہ سب نیتوں پر، شروع میں اعمال والی حدیث کو لائے اور آخر میں بھی اعمال والی حدیث بتانے کے لیے کہ عمل کی کچھ حیثیت ہے ایمان کے ساتھ ساتھ، بوتے میں مت رہنا کہ چلو ایمان سے بڑا پار ہو جائے گا تو صحیح ہے، جس نے کہہ دیا ایک مرتبہ صرف تم من قلب لا الہ الا اللہ شاید نماز نہیں پڑی ہوتا بھی رکھا، لیکن جس نے پھر جائے اس لیے کہ اصل تو ایمان ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اصل ایمان ہو جائے تو شیطان کا دھوکہ دینے ہو جائے، اگر ایسی بات ہوتی صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے جب یہی سوال اور یہی اعتراف کیا کہ جب پہلے ہی سے فیصلہ ہو چکا ہے ایک آدمی جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا تو پھر نماز دونوں سے کی کیا ضرورت، کوئی ضرورت نہیں۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سے آپ نے ارشاد فرمایا ایسی بات نہیں، ایسا مت کرو، کل میسر لما خلق، ہر آدمی عمل وہی کرے گا جو اس کے مقدر میں، لہذا عمل پیچھے مت ڈالو، عمل کو اس کے ساتھ ساتھ رکھو۔ ہاں ایک چیز اور ہے کہ ایمان کے کی حقیقت میں عمل داخل نہیں، ایمان مسیح مطلب نہیں، ہاں اعمال ایمان کے ہیں
यानी ईमान के आमाल, आमाल अलग है, अमल अलग है, ईमान अलग है, ईमान और अमल दोनों यकसा होते तो ईमान को अमल करने करने की कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन ईमान और अमल तो ये ऐसा जुज है तो उससे जुदा नहीं होगा लेकिन अलग हकीकत से खाली जुज में लाए हकीकत से काफी नहीं। इसलिए कुरान शरीफ में जहाँ कहीं भी इंदर लड़की ना आम उन्होंने वहाँ ही उसका बताने के लिए अमल बहुत जरूरी है, बहुत अहम है। लोग कह देते हैं अमल से जिंदगी बनती है, पता नहीं कहाँ तक सही है नहीं, मगर बोला जाता है कि अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी
اگر لسان لسان کے اوپر بھی بہت ہلکے ہیں, زبان کے اوپر بہت ہلکے ہیں. ادا کر کے دیکھیے, پڑھ لیا تھا اس کہ سبحان اللہ وہ بھی آتی ہے, سبحان اللہ بھی آتی ہے. اس کے ادا کرنے میں کوئی آدمی بوجھ محسوس نہیں کرتا ہے, صرف اور خشین ہے, اس میں کوئی فکر نہیں ہے, بوجھ نہیں ہے. اور سبھی لتا کی نظام نظام میں سخی اس لیے ہے کہ اس میں قول ہے, اللہ کا قول ہے, سبحان اللہ الحمد للہ. اسی طرح سے عظیم نسبت اور اللہ تعالیٰ کے قول اس پردے میں رکھتے ہیں کہ وہ نہیں کھا رہی, اس لیے یہ دونوں سبھی لتا کی نظام سبحان اللہ الحمد للہ. لوگ بھاری تعداد میں پہنچتے ہیں
और पहुंचकर दुआ में शिरकत करते हैं तो यह हमारे लिए बड़ी खुशी और सादत मंदी की बात है कि अल्लाह ताला ने मौका दिया जामिया मरकजुल उलूम की बरकत से कि हम यहाँ उस बुखारी के फैज से फैजियाब हो रहे हैं और उसके अनवार बरकात से महजूज भी हो रहे हैं। तो बुखारी खत्म हुई है, इस मौके पर दुआएं होंगी और खास तौर से जो दरख्वास्त है ये जो बीमारी फैली हुई है पूरी दुनिया बेचैन है। इब्ने माजा में एक हदीस है कि जब मुसलमान बहुत ज्यादा बदामाली की तरफ माइल हो जाता है तो अल्लाह ताला उस पर अजाब नाजिल करना शुरू करते हैं और उमूमी अजाब नाजिल होना शुरू होता है। मिसाल उसमें दिया गया है जैसे ताउन की बीमारी और इस जैसे मोहलिक बीमारियां होने लगती हैं। मेरे भाइयों, हदीस कभी गलत नहीं हो सकती, झूठी नहीं हो सकती है। ये जो बीमारियां फैली हुई हैं कहीं ना कहीं हमारे बदामालियों के वजह से है। हमारी शामत आमाल की बुनियाद पर ये जितने भी मुसीबतें मसाइब खड़े हो रहे हैं यकीनन इसमें कोई शक नहीं है। वजूहात कुछ भी रहे हो, बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन ये भी सच है कि हमारी बदामाली भी इसके अंदर कहीं ना कहीं शामिल है। आज अल्लाह का शुक्र है कि ये मौका हमें मिला है कि खत्म बुखारी का मुबारक मौका है। इस मौके से हम अपने अल्लाह के दरबार में झुकें और अल्लाह से गिड़गिड़ा के अपने गुनाह से तौबा करें और माफ़ी मांगे और अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करें। ये एक सुनहरा मौका है, इस मौके को का फ़ायदा अहलियान सुमरत भी हो जाए तो इसलिए हमने जुमे के वक्त का इंतखाब किया कि इस मौके पर खत्मे बुखारी की जाए और दुआ में सब लोग हाजिर रहें और उसका उन्हें फ़ायदा हो सके। जो जामिया के असातिज़ा से दरख्वास्त है वो सब आगे आ जाए, असातिज़ा जामिया सबसे दरख्वास्त है कि आगे आ जाए सब लोग। तो इसलिए इस जुमे का इंतखाब किया गया है। बहुत सारे लोग हैं जो इस मौके से दुआ की दरख्वास्त करते रहे हैं करते हैं, लेकिन उससे पहले इस कोरोना वायरस के ताल्लुक से बहुत सारे लोग अपने अपने तौर से बेदारी मुहिम चला रहे हैं। हमारे इस सूबे के अंदर भी एक मुहिम तेजी से चली हुई है। इस ताल्लुक से हमारे और आपके जाने पहचाने बहुत मशहूर डॉक्टर जनाब डॉक्टर सलीम साहब वो अपने एतबार से पूरे उड़ीसा भर में घूम घूम के इस सिलसिले में बेदारी पैदा कर रहे हैं और इसकी जानकारी दे रहे हैं। साथ ही साथ वो अपने तरफ से लोगों में मास्क भी तकसीम करते हैं जो इस वक्त एहतियात के तौर पर इस्तेमाल करने का बार बार कहा जाता है, वो भी हमारे दरमियान में है और हम चाहते हैं कि 2-5 मिनट में वो इस ताल्लुक से चंद बातें रखें, फिर उसके बाद दुआ हो और हमको सरकार बोला तुम यहाँ जाओगे बोलने के लिए कोरोना वाले। हमने आसान होगा मुसलमान में हम अपने ज्यादा अटैच है मुस्लिम भाइयों को ही बता दें कोरोना का जो वायरस है मुसलमान को हो ही नहीं। अगर आपकी कसम तो पहला बात होता है कोरोना में हम लोग बताते हैं जैसा आप महसूस करते हैं बताया था 5 टाइम हाथ धो के पूरा मसाला इसे वो तो हम करते ही है। इसलिए हमको पहला कोरोना होगा नहीं, अगर वजू ठीक से करते हैं 5 टाइम होगा नहीं। सिर्फ हम लोग आप लोगों को बोलते हैं कोई बस में अभी सफर नहीं करे, कोई महफिल में नहीं जाए, कोई अगर बाहर का आदमी आप कोई बाहर का आपका रिश्तेदार अगर बाहर से कहीं से आता है उसमें फिलहाल 14 दिन आइसोलेट करके रहे।
उसके साथ बाहर कोई भी आपका भाई आए कि चाचा आए कोई भी बाहर से आए 14 दिन तक उसको अलग रखें या जहां से आ रहा वहीं रखें। बस में सफर करने मना करा जा रहा है क्योंकि बस का जो हैंडल आप पकड़ते हैं ऑटो का जो हैंडल पकड़ के आप चढ़ते हैं उसमें कोरोना वायरस बहुत ज्यादा रहता है। इसलिए सफर करने के लिए हम लोग कोटा बना किए हैं कोई हजरत ये 14 दिन सफर नहीं करे जहाँ पर है वहीं रहे और हाथ धोए 5 टाइम जैसा वजू करते यही कह के ही हम अपना इरादा करते सलाम अलैकुम। हर तरह की एहतियात बरतनी चाहिए। एहतियात बरतना ये कोई तवक्कुल के खिलाफ नहीं है लेकिन इतना ईमान होना चाहिए कि अल्लाह की तरफ से है अल्लाह ही इसे हल करेंगे। इस मसले का हम सबको अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना है। बहुत अफसोस होता है जो पूरे दुनिया की जो हालात बनी हुई है इस वक्त कहीं डर लगता है कि कहीं अल्लाह हमसे नाराज तो नहीं अपनी रहमत से दूर तो नहीं कर रहे हैं। मस्जिदें बंद हो रही हैं जमातों पे पाबंदी की बातें हो रही हैं कहीं अल्लाह हमारे अहाल से नाराज होकर चाहते हैं कि हमारे दरबार में आए ना। तो इसलिए हमें इसके खतरनाकी को इस एतबार से भी समझना पड़ेगा और उसके लिए अल्लाह के सामने झुकना पड़ेगा और अल्लाह को राजी करना पड़ेगा। जब अल्लाह राजी हो जाएंगे तो इंशाअल्लाह तमाम मसले का हल निकल आएगा। अब दस्तारबंदी होगी और उसके फौरन बाद दुआ होगी। नाम है धनबाद का मूसा बनी का और ये वो तालिब इल्म है जो अलिफ बा से दादामिया मरकज़ुल उलूम में शुरू करके अल्लाह का फजल करम है कि बुखारी शरीफ तक का सफ़र पूरा तय किया और आज दस्तार फजीलत उसके सर पे बांधी जा रही है। दुआ करें कि अल्लाह ताला आइंदा की ज़िंदगी में इसको हर मैदान में कामयाबी अता फरमाएँ। अजीजम मौलाना फरीद हैं जो रायगढ़ के रहने वाले इसी ओडिशा की सरजमीन के इन्होंने भी अलिफबा से यहाँ शुरू किया हिफ्ज किया हिफ्ज के बाद फिर यहाँ पर अरबी की तालीम हासिल की और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो कामयाबी के साथ बुखारी शरीफ का ख़त्म किया है। दुआ करें अल्लाह ताला इसके हक में भी खैर और भलाई और कामयाबी के फैसले फरमाएँ। हाँ रायगढ़ अब इसके अजीब और गरीब बात इसके खुद घर वाले जो हैं अकीदतन मशकूक हैं लेकिन उस घर से ये बच्चा निकल के आया है और हक की तालीम को हासिल किया है। दुआ करें अल्लाह ताला इसका खूब बरकत अता फरमाए इसके इल्म में। ये बच्चा मोहम्मद अजहर रांची के हैं इन्होंने भी 2-3 साल जामिया मरकज़ुल उलूम में इक्तिसाब फैज किया है। दुआ करें इन्हें भी अल्लाह ताला कामयाब फरमाए। ये आरिफ बिल्ला है टाटा के ये भी रांची के हैं आरिफ बिल्ला इन्होंने भी 2-3 साल जामिया मरकज़ुल उलूम में तालीम हासिल की और अल्हम्दुलिल्लाह बुखारी ख़त्म करके आलमियत के सनद हासिल कर रहे हैं असातिज़ा उनके सर पे पगड़ी बांध रहे हैं। आप सब हजरात दुआ कीजिए कि ये तलबा हमारे हक में इनकी बरकत से अल्लाह ताला हम सब को कबूल फरमाए इदारे को कबूल फरमाए हम सब में हक में खैर के फैसले फरमाए। और आप हजरात से दरख्वास्त है हमेशा आप इजलास के मौके पर इन्हें इनाम से नवाजते थे
अगर आप हजरात इस तरह से इस वक्त हैं तो इन्हें इनाम जरूर दे के इनके हौसला अफजाई करेंगे और जुमे के बाद अपने इनाम ही दे दे। ये बच्चे इस बात के हकदार हैं, प्रोग्राम होता, प्रोग्राम में बाकायदा इन्हें इनामात से नवाजा जाता। इंशाल्लाह जामिया मरकज़ुल उलूम की तरफ से इनामात दिए जाएंगे, लेकिन आप इस मौके से उनका फायदा उठाएं। जिस तरह हर वक्त शरीक रहते थे, इन हजरात की मदद कर, इन हजरात के अजीब तारीफ देकर आप इनके हौसला अफजाई करें और इंशाल्लाह वो भी आपके हक में खैर का बारिश होगा। अब वक्त आया है दुआ करने का। अल्लाह के दरबार में एक सुई के साथ आप मुतवज्जे हो जाएं। ख़त्म बुखारी के हवाले से, बुखारी शरीफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के हवाले से अल्लाह के दरबार में गिरिया गुजारी करें, रोए कि अल्लाह हमें माफ़ कर दे। और ये जो तरह तरह की आफतें मुसीबतें हैं, हर तरह से बीमारी की शक्ल में, कानून की शक्ल में, तरह तरह की जो आफतें आई हैं, अल्लाह ताला उनसे हमारी हिफाजत फरमाए। तमाम जो किस्म की वारदात है,
تمام کے محبت سے جتنا مولا کریم اس کی برکت سے ہماری دونوں اسی طرح سے جو اساتذہ کریم اور جو بھی اقابی اساتذہ سب پر سب پر گواہی سب کی قبروں کو دور سے سب کے پسمانے کی طور پر مولائے کریم اس ادارے کو قبول فرمائے اس ادارے میں کام کرنے والے ادارے اور اس پر نظر کرنے والے محبت کا کام کرنے والے اور نام کی اس طرح سے اس کی اخلاص کرنے والے سبوں اور سبوں کی اخلاص ادا فرما اور اس کا کام کرنے والوں دولت سے مانا مان کیا مولا کریم اپنے فضل و کرم سے سرکاری دوارا نیلے سے مولا کریم ہم تمام خاتمہ کام پر پڑھا دیا ہم تمام جرم کی رہی